अस्सलाम वालेकुम। एक और न्यू वीडियो में आपके स्वागत करते हैं। तो उम्मीद है खैरियत तो आफियत से होंगे। तो ये वीडियो मेरा है कहाँ जाने का, वो आप साथ रहिए हमारी वीडियो के साथ। जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। आई एम गोइंग टू पंजाब। तो अब हमने कराची इन करीब छोड़ने वाले हैं, सिटी से क्रॉस हो गए हैं। अभी हम कराची के अंदर नहीं हैं, बल्कि हम अभी हैदराबाद और कराची के बीच में हैं। आप नज़ारे देख सकते हो कितने अच्छे व्यूज़ आ रही हैं। तो आगे आप देखोगे तो माशाल्लाह आपको बहुत अच्छा मज़ा आएगा इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। ये बिल्कुल शॉर्ट वीडियो है, आपको कैसा लगा मैं कमेंट्स करके ज़रूर बताना। जुड़े रहिए हमारे व्लॉग के साथ, हमारे चैनल के साथ। इंशाल्लाह हम आपको न्यू न्यू अपडेट देते रहेंगे। तो इसको बोलते हैं टाटा बाय बाय। अभी हम पंजाब के अंदर मौजूद है।